हेलो दोस्तों, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल सिरिप मेडिसिन। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि किसी को सर्दी बुखार खांसी हुई हो तो उसे कैसे ठीक किया जा सकता है। दोस्तों, उसे ठीक करने के लिए कौन सी मेडिसिन ज़रूरत पड़ती है। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को करें लाइक, चैनल को करें सब्सक्राइब। चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, यह दरअसल मौसम की तब्दीली की वजह से होता है सर्दी बुखार खांसी। तो इसे ठीक करने के लिए हमें 1 से 4 मेडिसिन्स की ज़रूरत पड़ती है, जिनमें से पहली है अजीमैक्स 500 mg टैबलेट। इसको कंपनी बनाती है सिप्ला लिमिटेड और इसमें कॉम्पोजिशन रहता है एजिथ्रोमाइसिन 500 mg। इसको डेली 1 टैबलेट लेना है खाना खाने के बाद। दूसरी है लिवोडिट टैबलेट। इसको रात के समय 1 टाइम लेना है, जिसको कंपनी बनाती है सिप्ला लिमिटेड और इसमें कॉम्पोजिशन रहता है लिवोसिट्रिजिन 5 mg। और तीसरी है फेब्रेक्स प्लस टैबलेट। इसको सुबह और शाम लेना है। इसको कंपनी बनाती है इंडिको फार्मा और इसमें कॉम्पोजिशन रहता है पेनिलप्रिन, हाइड्रोक्लोराइड, पैरासीटामोल, क्लोरोफेनामिन। दोस्तों चौथी है सिरप, जिसका नाम है स्कोरिल डी प्लस सिरप। दोस्तों, इसको खांसी के वक्त इस्तेमाल करना चाहिए। 10 ml 2 टाइम देना चाहिए। जिसको डेयरी कफ हो उसे ही ये पिलाना चाहिए। ऐसे वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल सिरिप मेडिसिन। चलिए शुक्रिया।